और प्लीज एक बार छोड़ दो, आगे से कभी बिना टिकट के ट्रेन में सफर नहीं करूंगा। ठीक है अभी छोड़ रहा हूँ, पर जैसे स्टेशन आएगा ट्रेन से उतर जाना। ठीक है सर। ले आ गया स्टेशन, चल उतर। और आगे जाके ट्रेन में बैठना मत, चल जा। साला ये फिर बैठ गया, इसको तो मैं बताता हूँ। अरे मैडम, यहाँ आपने किसी टकले को देखा है? कहाँ गया ये? ए चिकने देना। ए चल जा, छुट्टे नहीं है। काले कपड़े काले रात के 4:30 पीछे पड़े थानेदार सफेद कॉलर काले काम सीधा बैग में हम ना जाने दाम तू मेरा एक लेगा ले लेंगे।